ये लड़का आराम से अपना मोबाइल चला रहा था, तभी अचानक रसोई से माँ के चिल्लाने की आवाज आती है। उसने बिना एक पल सोचे मोबाइल वहीं छोड़ दिया और तुरंत रसोई की तरफ भागा। उसके चेहरे पर घबराहट साफ थी। पापा हड़बड़ाहट में बाथरूम से बाहर आए। चेहरे पर अभी भी साबुन का झाग लगा था। फिर क्या था, सिर्फ 10 साल का छोटा भाई भी। माँ की आवाज सुनते ही सब भूल गए। उसने अपना टेडी नीचे गिराया और पूरी ताकत से किचन की तरफ अपनी माँ का नाम लेते हुए दौड़ पड़ा। जब उसे पता चला उसकी माँ को मदद की जरूरत है। ये लड़का आराम से अपना मोबाइल चला रहा था, तभी अचानक रसोई से माँ के चिल्लाने की आवाज आती है। उसने बिना एक पल सोचे मोबाइल वहीं छोड़ दिया और तुरंत रसोई की तरफ भागा। उसके चेहरे पर घबराहट साफ थी। पापा हड़बड़ाहट में बाथरूम से बाहर आए। चेहरे पर अभी भी साबुन का झाग लगा था। फिर क्या था, सिर्फ 10 साल का छोटा भाई भी। माँ की आवाज सुनते ही सब भूल गए। उसने अपना टेडी नीचे गिराया और पूरी ताकत से किचन की तरफ अपनी माँ का नाम लेते हुए दौड़ पड़ा। जब उसे पता चला उसकी माँ को मदद की जरूरत है।